Subscribe our channel and hit the bell icon to get the latest update of your world. सलमान खान फंस गए हैं दो काले हिरन की हत्या में। जो केस पूरे 20 साल से चल रहा था, अब जाकर उस केस पर लिया गया है एक्शन। जहां सलमान खान को 5 साल की जेल और 30,000 जुर्माने देने पड़े, जिसके चलते सलमान खान हो गए हैं शॉक। तो वहीं ये खबर चर्चा पे है कि सलमान खान को मोदी इतना क्यों सपोर्ट कर रहे हैं और ऐसी क्या वजह है। इन सवालों के जवाब सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे कि कुछ लोगों का बोलना है कि मोदी और सलमान खान ने आपस में कुछ मंडवली कर रखी है, जिसके चलते मोदी जी सपोर्ट कर रहे हैं सलमान खान का। इतना ही नहीं दोस्तों, बल्कि खबर तो ये भी आ रही है कि सलमान खान ने मोदी जी को पैसे दिए हैं और लगाया है आरोप मोदी जी के विपक्षी पार्टी वालों ने कि मोदी भ्रष्टाचारी हैं और वो काला धन ऐसे ही इकट्ठा करते हैं। और विपक्षी पार्टी ऐसे कटु शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए। तो अब आगे खबर जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ और साथ ही साथ सब्सक्राइब कर लीजिए हमारा चैनल 24/7 ऑनलाइन न्यूज़ रूम की रिपोर्ट। Subscribe our channel and hit the bell icon to get the latest update of your world.